आज हम लोग खड़े हैं नागपुर के रेलवे स्टेशन पे और यहाँ पे यात्रियों के सुविधा के लिए यहाँ पे मिस्ड कूलिंग सिस्टम लगा हुआ है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। नागपुर रेलवे स्टेशन पे रोज़ हज़ारों यात्री यहाँ से ट्रैवल करते हैं और उनकी सुविधा के लिए ये कूलिंग सिस्टम लगाया गया है। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि नागपुर की गर्मी एकदम अनबेरेबल रहती है, तो उस चीज़ को देखते हुए और मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट ने ये एक फैसला लिया है कि यहाँ पे मिस्ड कूलिंग सिस्टम लगाया जाए। तो आइए बात करते हैं यहाँ के ट्रैवलर से। हेलो सर, आप कहाँ ट्रैवल कर रहे हो? मैं मथुरा जा रहा हूँ। आपको क्या बोलना है, ये मिस्ड कूलिंग सिस्टम न्यू गवर्नमेंट ने अपडेट किया है नागपुर रेलवे स्टेशन पे, इसके बारे में आपको क्या बोलना है? अच्छा है ना, यात्रियों के लिए उसमें सुविधा होगी और उतरने वाले यात्रियों को भी अच्छा लगेगा, जाने वालों को भी अच्छा लगेगा। अच्छा है, गवर्नमेंट का ये जो भी है आने वाले दिनों में और भी इम्प्लीमेशन देखने को मिलेगा। आप कहाँ ट्रैवल करने वाले हो? मैं अभी यहाँ से इटार से निकलने वाला हूँ। आपको क्या बोलना है, ये न्यू कूलिंग सिस्टम लगाया है यात्रियों की सुविधा के लिए, आपको क्या लग रहा है उसके बारे में? हाँ, इससे थोड़ी यानी अच्छापन महसूस होता है, थोड़ा ठंडक रहता है ये, और गाड़ी को भी थोड़ा ठंडक प्रदान होती है। ठीक है, वैसे रेलवे की जो सुविधा है ठीक बताई गई है। आपको क्या लगता है ये सही में यात्रियों को मतलब थोड़ा सा ठंडक देगा? हाँ, कम से कम ये मान के चलो 50% तो इससे राहत मिलती है। पूर्ण तो नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ 50% राहत। दिल्ली जा रहे हैं हम, अभी तेलंगाना एक्सप्रेस आएगी, क्योंकि गर्मी बहुत है, मगर प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे बहुत अच्छी सुविधा प्रोवाइड की है रेलवे प्रशासन ने। वो ये जो पाइप से फवारे निकल रहे हैं उससे काफ़ी ठंडक महसूस हो रही है। तो वेरी थैंक्स टू रेलवे डिपार्टमेंट। आपको सही में लगता है ये ठंडक काम आने वाली है लोगों को? बिल्कुल बिल्कुल, डेफिनेटली। बहुत हॉट है नागपुर शहर, ऐसे में ऐसी सुविधा प्रोवाइड करना ये काबिल। मेरे को नहीं लगता कि बाकी शहरों में भी, बाकी रेलवे स्टेशन पर भी ऐसी सुविधा प्रोवाइड की होगी। थैंक्स टू नागपुर रेलवे स्टेशन। थैंक यू।